غریبوں کو جگا دو, کاغے عمرہ کے در و دیوار ہلا دو. اور ایک یہ آ رہا تھا کہ میرے ہاتھ میں انصاف کا عالم اور سامنے خان کھڑا تھا, اور میں نے گراؤنڈ پہ دیکھا خواتین تھیں جس طرح اس وقت نادیہ بی بی اور ہماری ایک بہن, ہماری ورکر اور سرکاری ریٹائرڈ ملازمین, ریڑی کے مزدور, بچے, اسٹوڈنٹس, ایک ماحول ایسا تھا جیسے نیا پاکستان بن رہا ہے. لیکن ہمیں یہ نہیں پتا تھا, ہمیں یہ نہیں پتا تھا کہ عمران خان جو اس قوم کو جگانے آیا ہے, کھڑا کرنے آیا ہے, وہ 75 سال سے وہ خونی ہاتھ, وہ پنجے اور وہ دانت جن کو اس قوم کا خون لگا ہے, وہ ہمیں آسانی سے یہ کام نہیں کرنے دیں گے. لیکن یاد رکھیے پاکستانیوں, آسان کام نہیں تھا, یہ آسان کام نہیں تھا جناح کے پاکستان کو دوبارہ بنانا. تبھی اللہ تعالیٰ نے عمران خان جیسے ایک مشکل شخص کو بھیجا کہ مشکلات کے سامنے کھڑا ہوتا ہے. وہ غلام رسول کو کھڑا کیا اللہ تعالیٰ نے, نہیں ویلکم دیا. اور عمران خان صاحب نے ثابت کیا, جس طرح عمران خان صاحب کے ان سپاہیوں نے, نعیم حیدر نے اور ان جیسے بے شمار کارکنان نے, ہم جیسے ورکرز نے, اللہ نے ہمیں توفیق دی ہے جو عمران خان صاحب کے ساتھ یہ بیل جیسا بھائی کھڑا ہے. کیوں کھڑے ہیں ہم, ہمیں کیا چاہیے عمران خان سے؟ ہمیں یہ لگتا ہے کہ عمران خان ہاتھ سے گیا تو پھر ہماری نسل میں کوئی دوسرا لیڈر ایسا نہیں آئے گا جس پہ پوری قوم کھٹی ہو سکے. اس لیے ہم عمران خان کے ساتھ ہیں, اس لیے ہم عمران خان کو اکیلا نہیں چھوڑتے, اس لیے پوری قوم عمران خان صاحب کے ساتھ ہے. اور کل آپ نے دیکھا اللہ کی طرف سے مدد آئی. میں تو آج عدت کیس میں لیٹ ہو گیا اور آج انشاءاللہ اس میں اچھا فیصلہ آئے گا, ہم پر امید ہیں. لیکن بھائی نے مجھے کہا ہے کہ آج عمران خان صاحب نے اندر جو عدت القادر ٹرسٹ کیس میں خان صاحب بار بار کہتے تھے کہ اللہ الحق ہے, اور جب خان صاحب کہتے تھے کہ اللہ الحق ہے تو ہمارا ایک پرانا ساتھی اس کا رنگ مزید زرد ہو جاتا تھا, پرویز خٹک صاحب, بساد احترام. خٹک صاحب کرنے والا کام کوئی نہیں ہے, لیڈر دے نال کھڑا ہونا پائیے, سٹینڈ لینا چاہیے, وفا نبھانی چاہیے. غیرت ہے بڑی چیز جہانے تگودوں میں, پہنا دی ہے درویش کو تاج سر دارا. آج سے 2 سال پہلے کوئی نعیم حیدر کو جانتا تھا؟ آج سے سال پہلے یہ بڑے بڑے وکلاء تو تھے, سلمان راجہ صاحب کو اس نظر سے دیکھتا تھا؟ آج سے کچھ عرصہ پہلے یہ جو ینگ لیڈرشپ آئی ہے, عمران خان ہمیشہ کہتے تھے کہ مشکلات سے لیڈرشپ نکلتی ہے, اچھے دنوں میں تو ہر کوئی کھڑا ہوتا ہے, دھوپ میں, مشکلات میں, جیلوں کے باہر ہماری جو بہن کھڑی ہے یہ ثابت کرتی ہے کہ یہ عمران خان کی جیلی ہے. اور عمران خان سے محبت ہر وہ آدمی کرتا ہے جو اس سبز لالی پرچم سے محبت کرتا ہے. عمران خان نے زندگی میں جو سب سے بڑا میں سمجھتا ہوں کارنامہ کیا ہے, اور میں اس نسل سے تعلق رکھتا ہوں جس نے عمران خان کو کرکٹ کی دنیا میں اس ملک کا نام بلند کرتے دیکھا. یہ تو ہمارے چھوٹے بھائی بچے اس وقت شاید بہت چھوٹے تھے یا پیدا بھی نہیں ہوئیں گے جب عمران خان صاحب پوری دنیا میں سبز لالی پرچم لہرا چکا تھا. بہت سے وہ لوگ بھی جو آج بڑے بڑے کمروں میں بیٹھ کے فرعون بنے بیٹھے ہیں, جو عمران خان صاحب پہ حدے لگا رہے ہیں, اس کو یہ سزا دو, اس کو وہ پرچہ کرو. آپ جب سکول میں پڑھتے تھے, آپ جب سکول میں پڑھتے تھے تب سے یہ آدمی پاکستان کا نام اونچا کر رہا ہے, اور ہمیں نہیں بولنا چاہیے آج, کیونکہ آج عدت کا فیصلہ آنے والا ہے کیس کا, اس لیے ہم تھوڑے سے جذباتی ہو رہے ہیں. لیکن ہمارے استاد محترم وکالت میں میرے استاد تھے عبداللہ جان ثانی صاحب مردان کے, اور وہ کہا کرتے تھے کہ لازم ہے دل کے پاس رہے پاسبان عقل, لازم ہے دل کے پاس رہے پاسبان عقل, لیکن کبھی کبھی اسے تنہا بھی چھوڑ دے. آج ہمارا دل تھوڑا سا جذباتی کیوں ہے؟ اس لیے جذباتی ہے کہ عمران خان نے وہ کارنامہ انجام دیا کہ جس جس شخص کو پاکستان سے محبت تھی یا ہے, جس جس شخص کا دل کڑتا تھا کرپشن پہ, جس جس شخص کو یہ لگتا تھا کہ پاکستان ایسا ملک نہیں ہے جیسا ہونا چاہیے تھا, جس جس کو یہ لگتا ہے کہ ہم سے بعد آزاد ہونے والے ممالک دنیا میں نام بنا گئے اور ہم آج تک بھیک مانگ رہے ہیں, ان سب کو پاکستان کی محبت میں, تحریک انصاف کی لڑی میں پرو کے ایک جماعت بنا دیا عمران خان, ایک قوم بنا دیا, ایک متفرق, ایک ایسے حالات میں جب لیڈر جیل میں ڈال دیا گیا, اس کو گولیاں مار دی گئیں, اس کے ماتھے کا خون مجھے آج یاد ہے چھوٹے بھائی کا, جس طرح اس کے ماتھے سے خون بہ رہا تھا,
मुझे आज भी याद है जिस तरह इनकी आंखों में आंसू थे जब इमरान खान को उठा लिया गया हाई कोर्ट से। मुझे सब याद है जब इमरान खान को उठा लिया गया, गोलियां मार दी गई, जमात तोड़ दी गई। इमरान खान के पुराने साथी नजरिए पे साथ थे। हर इंसान की मजबूरी है, हर इंसान की कमजोरी है। बच्चों पे थ्रेट हो गए, बॉडी पे थ्रेट हो गए, वो बेचारे कुछ छोड़ के चले गए, कुछ मजबूरी में, कुछ लालच में। लेकिन जमात तोड़ दी गई, निशान छीन लिया गया, लोगों को अगवा कर दिया गया। आज भी सुनाई कॉले आ रही है, कोई शर्म कोई हया है? सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद आज भी हमें सुनने में आ रहा है कि हमारे एमएनए साहिबान को जो है और या एमपीए साहिबान को थ्रेट किया जा रहा है, जिस पे उमर अयूब साहब ने कल बात भी की है। कितने शर्म की बात है। तो इन हालात में जब ये कौम निकली है और 8 फरवरी को एक इनकलाब बरपा किया, मैंने आज सुबह इस पर बात की है कि अफसोस की बात है कि 8 फरवरी का इलेक्शन एक मौका था इस पूरे निजाम के पास अपना जुल्म ठीक करने का, अपने ग्रेबान में झांकने का। 9 अप्रैल की रात जो आपने शब खून मारा आर्टिकल 6 की खिलाफ वर्जी, तो वो थी जब बैन अल-अक़वामी ईमा पे, बैन अल-अक़वामी साजिश पे वो लोग जो अपने वजीर आजम का उन्होंने दस्त बाजू बनना था, उन्होंने उसकी कमर में पीठ में छुरा घोंपा। आपका काम था इमरान खान नहीं मुल्क के वजीर आजम के साथ खड़े होते। अंदर से हिजब इख्तलाफ लाया दम एतमाद, लेकिन जब अमरीका की तरफ से इशारा हो तो यहां से एक मैसेज जाना चाहिए था नवाज शरीफ साहब की तरफ से, शहबाज शरीफ साहब की तरफ से, जरदारी साहब की तरफ से कि मैं मुल्क का साबिक सदर रहा हूं, मैं मुल्क का साबिक वजीर आजम रहा हूं, मैं इमरान खान को नहीं पसंद करता, मैं उसकी हुकूमत के खिलाफ हूं, लेकिन अदम एतमाद मैं खुद लाऊंगा। वॉशिंगटन की मर्जी पे साइफर के उड़न खटोले पर बैठ के नहीं लाऊंगा। आज साइफर केस कहां गया? आज तोशाखाना केस कहां गया? आज रिजर्व सीट्स में इंसाफ मिला कि नहीं मिला? अभी थोड़ी देर में इद्दत का भी फैसला आ जाएगा। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, आज मेरा और मेरे भाइयों का, मेरी बहन का, हम साथियों का अडियाला के बाहर कौम के लीडर के बिल्कुल पास इधर जेल के बाहर धूप में खड़े होके आपका भी शुक्रिया जो खड़े हैं। मैसेज होप का है, मैसेज उम्मीद का है, मैसेज हौसला न हारने का है, और मैसेज इस बात का भी है कि जब इमरान खान साहब वहां भूख हड़ताल की कॉल दें या एहतजाज की कॉल दें, पीसफुल या पुरमन जलसों के लिए कॉल दें, फिर हमने कुछ नहीं देखना, फिर हमने निकलना है, खान साहब की कॉल को कामयाब करना है। और मैं इस बात पर पुरुमीद हूं कि उस बड़ी कॉल से पहले लोगों के कुछ होश ठिकाने आ जाएंगे, कुछ समझ उनको वापस आ जाएगी, जो उनके औसान खता हैं कुछ उनके अकल का काम अल्लाह ताला ले लेगा और हमें हमारा मैंडेट वापस मिल जाएगा। इसी सुप्रीम कोर्ट से इस्तेदा है। लोग कहते थे ना, हम कहते थे नहीं चीफ जस्टिस नहीं, हम अपने सुप्रीम कोर्ट की तरफ देख रहे हैं, हम इसी सुप्रीम कोर्ट से बसद एहतराम, हम वो कला, हमारे सियासी कारकुन, हम ये इस्तेदा करते हैं, वो जोर मुतालबा करते हैं कि इमरान खान साहब साबिक वजीर आजम पाकिस्तान उम्मत के लीडर इमरान खान साहब की पिटिशन आपके पास पड़ी है, यही बेंच जो बैठा था कल, जो बैठा था यही बैठे, उसकी इन्वेस्टिगेशन हो, जुडिशियल इंक्वायरी हो और ये मालूम किया जाए कि 8 फरवरी की रात मैंडेट पर डाका किसने डाला, क्यों डाला गया, क्यों कमिश्नर रावलपिंडी जैसे लोग वो गोया हुए और वो आज वो कहां हैं, क्यों सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस का फैसला कि 8 फरवरी को इलेक्शन होगा, क्या सिर्फ इलेक्शन करना काफी है या आजाद शफाफ भी होना चाहिए? मैं आपसे सवाल करता हूं, क्या सिर्फ रिस्क खाना काफी है या रिस्क का तैयब होना जो है वो जरूरी है? क्या सिर्फ रोजी अपने बच्चों को मुंह में डालनी है या उसका हलाल होना भी जरूरी है? तो इलेक्शन होना सिर्फ काफी नहीं है, उसका आईन और कानून के मुताबिक आजाद और शफाफ होना भी जरूरी है। कौम तो निकली, कौम ने तो इमरान खान को वोट दिया, आपने फॉर्म 47 के जरिए आपने हमला करके कौम के मैंडेट को चुराया, इसलिए दोबारा ये कह रहे हैं, पुरजोर मुतालबा कर रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट इस इलेक्शन का ऑडिट करे और इमरान खान को, तहरीक इंसाफ को, उस कौम को उसका मैंडेट वापस करे। हमें यकीन है कि अगर ऐसा हुआ तो इसी पार्लियामान में इमरान खान साहब की हुकूमत बनेगी, इमरान खान साहब दोबारा वापस आएंगे और इंशाल्लाह इन गलत और फजूल केसों से उनकी बरियत होगी, बाइज्जत होगी। अभी 3 बजे तक कौम, पूरी कौम की नजरें इस वक्त डिस्ट्रिक्ट कोर्ट इस्लामाबाद में है कि इद्दत का एक फजूल केस इंशाल्लाह ये खत्म होगा जो इमरान खान पे और उनकी एक पाकबाज खातून, इज्जतदार पर्दादार खातून पे जो इल्जाम लगाया गया, आज सलमान राजा साहब ने उड़ा के रख दिया हुकूमत के केस को, जब उन्होंने ये बात की कि इसी मानेका साहब ने, मैं फिर भी लफ्ज साहब यूज कर रहा हूं, ये हमारी तरबियत है, हालांकि उसने हमारी, हमारे लीडर को और उनकी वाइफ जो हम सब की एक तरह से रूहानी तौर पे मां का एक रिश्ता होता है, लीडर की वाइफ का आप उनके साथ आपका एक मां का रिश्ता होता है,
तो हम तो उस रिश्ते को इज्जत को निभाएंगे। जब मानेका साहब ने ये बात की, आज अदालत में राजा साहब ने जज के सामने ये नुक्ता उठाया कि इसी मानेका साहब ने शादी के बाद खान साहब के बारे में ये बात की और बीबी के बारे में कि मेरी साबिका बीवी अपनी वाइफ का जिक्र न किया कि पाकबाज खातून है, नेक खातून है, और इमरान खान साहब के बारे में अच्छे कलमात अदा किए, फिर दुआया कलमात अदा किए। तो फिर नहीं मैदर साहब, आप तो वकील हैं, बताएं ना कौम को फिर क्या हुआ कि शादी के 5 साल बाद जब मानेका साहब अगवा हुए या अरेस्ट हुए, अचानक सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया, अचानक आपको फिर ये केस याद आ गया। क्या सॉफ्टवेयर अपडेट में कोई करप्शन, झूठ या बदनियाती के जरासीम डाल दिए गए थे जो शादी के 5 साल बाद आपको याद आया कि ये शादी जो है वो नाजायज है या गलत है? इंशाल्लाह हम पुरुमीद हैं इंसाफ होगा, एक पाक बाज खातून के सर पे इज्जत की चादर रखी जाएगी और इमरान खान साहब इज्जत से बरी होंगे। बहुत शुक्रिया। मैं नईम साहब को और दोस्तों को दावत देता हूँ कि वो भी कोई इजहार ख्याल करना चाहते हैं, आ जाइए, उसके बाद कोई सवाल होंगे तो उसको ले लेंगे। पहली बात तो ये है कि अलकादे ट्रस्ट केस अडियाला जेल के अंदर चल रहा है, तो जैसे बंद कमरे के अंदर पहले सजाएं दी गई उसी तरह से ये ट्रायल चल रहा है, नंबर वन बात आ गई। नंबर टू बात आ गई कि आज आजम खान ने आकर स्टेटमेंट दिया है कोर्ट में, और आजम खान ने जो बयान दिया है उसने कहा है कि मैं उस काबीना का हिस्सा नहीं था, उसके अंदर उस मीटिंग के अंदर मैं नहीं बैठा था, मुझे उस मीटिंग के बारे में कुछ पता नहीं है कि अंदर क्या हुआ। तो उसके इस बयान के बाद जो प्रोसिक्यूटर साहब थे वो कह रहे थे कि इन्होंने पहले एक स्टेटमेंट दी है, तो वो पहली स्टेटमेंट जो अगवा करके उनसे ली गई तो आजम खान ने उसके ऊपर बात की है कि वो जो बयान मैंने पहले दिया है मैं उस बयान की बात नहीं कर रहा, वो साइन मेरे हैं, यानी कि उसने वहाँ पर ये बात तस्लीम की है कि साइन मेरे हैं, लेकिन बयान के ऊपर उसने कोई कमेंट नहीं किया कि बयान उसने अपनी मर्जी से दिया है, बल्कि कोर्ट को उसने कहा है कि जो बयान अभी मैं रिकॉर्ड करवा रहा हूँ यही मेरा असल बयान है। ठीक है जी, तो अब जो गवाह लाए गए थे, उठाकर लाए गए थे, तो वो आकर ये स्टेटमेंट दे रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला हक है, और ये ऐसे ही पर्दा जो है इन झूठे लोगों का वो उठेगा और इसी तरह से हकायक सामने आएंगे, इसी तरह से सच सामने आएगा। कमिश्नर रावलपिंडी को उठाया गया, उससे बयान लिया गया जो उसने पहले धांधली के हवाले से दिया था कि 70,000 से PTI के लोग जीते हुए थे। इसी तरह से अनवार काकड़ की स्टेटमेंट ऑन रिकॉर्ड है, वो भी मान चुका है कि इलेक्शन धांधली ज्यादा था। ये जो गवाह लाए जा रहे हैं इन केसेस के अंदर, आज वो भी आकर ये एडमिट चीज कर रहे हैं कि उनको उठाकर वहां से बयान जो दिया गया था उनका किसी जगह के ऊपर भी वो जबर के ऊपर था, असल बयान वही है जो आज आजम खान ने कोर्ट के अंदर दिया। और मैं आपको ये भी बता दूं कि जितने अभी तक गवाहान इस केस के अंदर पेश हो चुके हैं, एक बंदे ने भी इमरान खान या बीबी साहिबा के ऊपर कोई फाइनेंशियल बेनिफिट का, कोई फाइनेंशियल कि उन्होंने कोई फायदा लिया है, कोई माली फायदे का कोई बयान नहीं दिया, और ना ही वो बयान इस तरह का कोई इस तरह उसके ऊपर कोई क्रॉस हुआ। कोई बंदा स्टेटमेंट ये नहीं दे रहा कि इमरान खान ने या बीबी साहिबा ने कोई करप्शन किया है या फाइनेंशियल बेनिफिट लिया है। तो फिर केस किस चीज़ का चल रहा है? एक अलकादे ट्रस्ट बना जो कि एक इस्लामी नजरिए को देखते हुए इमरान खान ने बनाया, और उसमें कोई इमरान खान ना मालिक है ना बीबी साहिबा मालिक, वो ट्रस्टी हैं, पैसे आए सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में जो हुकूमत को चले गए। तो इस तरह से ये केस चल रहे हैं, मेरा आपको बताने का यही मकसद था। और परवेज खटक, इमरान खान ने उसको देखा तक नहीं है, बार बार वो जैसे वो बिल्ली देखती है ना चोरी चोरी नजरों से, वो देख रहे थे, लेकिन इमरान खान ने एक दफा भी गवारा नहीं किया कि उसकी तरफ देखें। और आज उन लोगों की वैल्यू जो है वो जीरो हो चुकी है, आम लोग वहां से उनके खिलाफ लड़े हैं, और भारी लीड से जो कहते थे कि इमरान खान हमारा मुकाबला करे, उन्होंने उनको हराया है। हम उम्मीद रखते हैं कि आज इज्जत केस का फैसला हमारे हक में, हम हक में नहीं कहेंगे, हम कहेंगे कि इंसाफ के ऊपर आया, मेरिट के ऊपर आया, इंसाफ दिया जाएगा जैसे कल दिया गया है। 3 बजे फैसला है जो भी फिर आपके सामने आएगा, लेकिन हम किसी भी गैर कानूनी गिरफ्तारी को नहीं मानते। झूठे केसेस सारे बनाए गए, किसी न किसी केस के अंदर खान साहब को पहले जैसे गिरफ्तार किया गया, इन्होंने कोई टीम बुलाई हुई है कोई गिरफ्तारी डालने के लिए, तो हम एडवांस में ये कहते हैं, उसकी मजम्मत भी करते हैं, और हम ऐसे किसी उनके कंडक्ट को नहीं मानते, और अगर ऐसा कोई काम किया गया तो हम उसके अंदर कोर्ट ऑफ लॉ के अंदर जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चौधरी इश्तियाक अहमद खान, सदर IELF पाकिस्तान।
आपने कल का फैसला देखा और हमारी परसों की रैली भी मीडिया ने जिस तरह से वहाँ पे हमें कवर किया, मैं आप सबको मुबारकबाद पेश करता हूँ और पूरी कौम को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि कल अल्हम्दुलिल्लाह मैंडेट की वापसी का रास्ता शुरू हो चुका है। और आज मेरी खान साहब के साथ जब मुलाकात हुई है तो उन्होंने इस बात को दोबारा एम्फसाइज किया है कि तमाम पाकिस्तानी अवाम के लिए जो पीटीआई के लीडरशिप, जो पीटीआई के वकला जंग लड़ रहे हैं, ये सुरखरू होंगे और इंशाअल्लाह अजीज ये मैंडेट वापस मिलेगा। दूसरी सबसे अहम बात उन्होंने कही कि जिस तरह से सर्वेलेंस की जा रही है वो पूरी कौम उसको रिजेक्ट करती है और हमने बतौर पटिशनर 7 मेंबर पाकिस्तान बार काउंसिल ने पीटीए और फेडरेशन के खिलाफ पटिशन कल फाइल किया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर, जिसके अंदर किसी भी एजेंसी को किसी भी सूरत में किसी पाकिस्तानी के फोन टेप करने की इजाजत नहीं है। ये ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट आ चुकी है। ये काजी फायदी साहब जो आज ये सुन रहा है और इसको देख के बर्दाश्त कर रहा है, इसके अपने केस के अंदर सुप्रीम कोर्ट ऑलरेडी हेल्ड कर चुकी है कि ये सर्वेलेंस नहीं हो सकती। तीसरी बात उन्होंने कही है कि भूख हड़ताल जरूर करूंगा, किसके खिलाफ करूंगा, वो इन मुक्तदर लोगों के खिलाफ जो फार्म 47 की पैदावार हैं और जो सर्वेलेंस इस वक्त अडियाला में चल रही है, जिस तरह से यहाँ पे डिप्टी सुपरिटेंडेंट सुपरिटेंडेंट का तबादला किया जा रहा है। आज तो बड़ी बात उन्होंने ये भी कही कि एक बिल्ली भी मेरे करीब आती है तो मुझे लगता है कि वो बिल्ली भी यहाँ से कहीं ट्रांसफ़र कर दी जाएगी, ये अल्फाज थे उनके अपने। तीसरी बात उन्होंने कही है कि इंशाअल्लाह अजीज पूरे पाकिस्तान के अंदर पीटीआई के जीते हुए फॉर्म 45 के लोग जो हैं वो इंशाअल्लाह इस असेंबली में आएंगे और कोई ऐसा फैसला जो काजी फायज ईसा खुद हमारे किसी केस में बैठ के करता है, हम उसको इस तरह से रिजेक्ट करते हैं कि उनकी बीवी की स्टेटमेंट एक ऑडियो चल चुकी है। जब कोई किसी के खिलाफ पर्सनल बायसनेस होती है तो उसके ऊपर उस जज को उस बेंच में नहीं बैठना चाहिए। काजी फायज ईसा से कल भी कहा था कि आज भी वक्त है अपने गुनाह धो लें, वरना जस्टिस मुनीर से बुरे लफ्जों में आपका नाम तारीख याद करेगी। मैं आज मीडिया की वसातत से फिर ये कहना चाहता हूँ कि आज़ाद मनस जजेस 6 जजेस के लेटर के बाद पूरी ताकत के साथ इस वक्त खड़े हैं और आईन और कानून के मुताबिक फैसले कर रहे हैं। हम एक्सपेक्ट करते हैं कि इंशाअल्लाह अजीज बगैर किसी दबाव के आज इद्दत केस में भी फैसला सुनाया जाएगा और ये पूरी हमारी 51% खवातीन जो हैं उनकी तकद्दस की बात है, उनकी तकरीम की बात है, कुरान की आयात की बात है, अहादीस की बात है। और मैं नहीं समझता कि इस तरह के बोंडे केस के अंदर किसी सूरत में भी हमारे लीडर इमरान खान साहब या बुशरा बीबी को कोई सजा दे सकता है। ये केस फारिग हो चुका है। हम तवक्को रखते हैं कि इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स वाले केस के अंदर भी दयानंददारी से आईन और कानून के मुताबिक फैसला दिया जाएगा। थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम। आज इद्दत का केस का फैसला अनाउंस होना है 3 बजे। ये 3 बजे इस कौम की